चलो देखते हैं कौन सा जानवर आपको कितने टाइम में मार सकते हैं। नंबर 1 पिटबुल। अगर पिटबुल का हमला बहुत ही गंभीर हो और तुरंत मेडिकल हेल्प ना मिले तो भाई साहब आपकी जान 10 से 30 मिनट के अंदर ही जा सकती है। नंबर 2 किंग कोबरा। इसके जहर का असर बहुत ही तेज होता है और अगर समय पर इलाज या एंटी वेनम ना मिले तो 15 से 20 मिनट के अंदर ही आपकी जान जा सकती है। नंबर 3 शेर। अगर शेर सीधा आप पे हमला करे तो भाई साहब आपकी जान कुछ ही सेकंड में जा सकती है।